हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल चतुर्वेदी फार्मेसी है। मित्रों, आज हम आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण कफ सिरप बताएंगे। उसका नाम है, ये देखिए आप, अल्कॉफ सिरप। ये है खांसी के लिए बहुत अच्छा सिरप है। आप देखें, इसमें जो मेन फार्मूला है, इसमें ब्रोमोक्सिन हाइड्रोक्लोराइड है और टर्बिटुलाइन सल्फेट। यह दो विशेष रूप से मेन इंग्रेडिएंट है जिसका प्रयोग किया गया है इसमें अल्कॉफ सिरप में। आप देखें, ये अल्केम लेबोरेटरी द्वारा निर्मित है, जिसका प्रयोग खांसी जुकाम में किया जाता है। मित्रों, ये बहुत ही, और इसमें ये अलग से एक मेंथोल्स भी मिलाया गया है इंग्रेडिएंट के रूप में। ये बहुत ही बेहतरीन कफ सिरप है। इसका नाम है अल्कॉफ। यह अल्केम लेबोरेटरी द्वारा निर्मित है। मित्रों, ये बहुत अच्छा अल्कॉफ सिरप